off to a new adventure. Going to Eastern Nepal this time. Abhi airport jana, I have a flight to catch to Biratnagar. Alright guys, so I am in Biratnagar and Biratnagar is one of the metropolitan cities in Nepal. मैं इंडिया के बॉर्डर से बहुत पास हूँ बाई दी वे. सो आई एम एक्सप्लोरिंग ईस्टर्न नेपाल विच इज़ वन ऑफ द फाइव डेवलपमेंट रीजन्स इन नेपाल. टुडे इज 19th of March एंड आई एम गोना बी इन ईस्टर्न पार्ट ऑफ नेपाल टिल 24th. हेडिंग टू दिस प्लेस कॉल्ड धरान. ऑन द वे वी हैव टू विजिट अ कपल ऑफ टेम्पल्स. Eastern Nepal is very much famous for its few of the best of the best hill stations in Nepal, then the temples and the tea garden. We are going to see all of these places and more. Lekin filhal main hu ek mandir mein, this is called Barashetra Mandir. So there are so many temples in this premises, but this one is the main temple. Camera is not allowed inside the temple, but I'm gonna brief you what exactly you see inside. So there's a statue, basically a rock, which is said to be 5,000 years old. Basically, it's the third avatar of Lord Vishnu, and ये मंदिर जो है Lord Vishnu को dedicated है. About you guys, like how much you can see from the visual, but trust me, there's a very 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 different sort of energy at this place. So is mandir ki jo manyata hai wo bahut zyada hai. Nepal mein to hai hi hai, in fact India mein bhi Bihar aur West Bengal se log yahan pe aate hain. So let me tell you guys a little about the story of this temple. बहुत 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 सालों पहले जब डेमन्स धरती को कैप्चर करने की कोशिश कर रहे थे, देन लॉर्ड विष्णु किल द डेमन एंड उन्होंने धरती को प्रोटेक्ट किया. सो यू कैन सी हियर भगवान की मूर्ति लॉर्ड विष्णु की विथ अर्थ ऑन हिज लाइक नोज. आफ्टर किलिंग द डेमन ही टुक द बाथ, ही टुक अ डिप इन कोशी रिवर. इट्स हियर दिस साइड, यू कैन सी रिवर कोशी हियर. And then finally he felt satisfied, he felt clean. तो यहाँ पे आपको लॉर्ड विष्णु की एक मूर्ति मिलेगी. You know, there's a stone in this temple. And it's very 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 heavy first of all, but stories ki mane to aisa mante hain log yahan pe ki agar aap us stone nahi utha paaye, that means you are a sinner, you have done some sin, but if you are able to lift it, you are good. So heavy. No, but that does not mean maine koi paap kara hai apne life mein. I give up. किलो को यो? साढ़े पचपन. आप उठा लेते हो? आई कांट, लाइक इट्स रियली, आई मीन आई थिंक इफ इट वाज फ्री वेट आई कुड हैव डेफिनेटली ट्राइड इट, बट इसके ऊपर ये रॉड लगा है ना, उसकी वजह से इट्स लिटिल डिफिकल्ट. आई एम स्केयर्ड, आई एम लिटरली क्वेश्चनिंग माई सेल्फ इफ आई हैव डन एनी सिन इन माई लाइफ. यस्तो मैजिकल. खुद से उठाने की कोशिश कर रहे हैं, पूरा हाथ लगा के तो नहीं उठ रहा है. जस्ट टू फिंगर्स लाइक फाइव ऑफ अस ट्राइड टू लिफ्ट द स्टोन और आराम से हो गया. हेल्प प्रूव्ड वी आर नॉट द सिनर्स, हमने कोई पाप नहीं किया.
यहाँ पे यू कैन सी ऑल द 10 अवतार्स ऑफ लॉर्ड विष्णु. हियर इज द थर्ड वन, बारह. सो इनके ऊपर ये मंदिर है, बारह क्षेत्र. आई कैन रिकग्नाइज बारह एंड देन नरसिंह भगवान, ये राम जी, परशुराम एंड लॉर्ड बुद्ध. बारह और बारह बेसिकली देखो, बारह इज मीन्स बोर एंड दिस इज द थर्ड अवतार ऑफ लॉर्ड विष्णु. काफ़ी मान्यता है इस मंदिर की. Morning from Dharan. I was quite surprised looking at Dharan last night because I thought Kathmandu is the only big city in Nepal, but I was so wrong. That's the reason why I keep saying, and keep saying this to myself also, that keep traveling, keep exploring to learn new things in life. Okay, so Dharan is quite a big city, but main yahan pe zyada ruk nahi pai. Yesterday evening I reached here at around 7:30. I was so tired I could not go out. But definitely if you guys are following this route or any time you come to Nepal and you want to come to Dharan, please come here for at least a day and stay here because there's a quite a big market here. And also Dharan is said to be the biggest metropolitan city in Nepal, and also it has the best of the best nightlife. I was offered to go out last night but I could not, like I was so exhausted, but you guys should not miss on that. I'm quite a boring person that way. Today I am going to a place, it's called Basantpur. So there's a flower called rhododendron, we call it Buranj flower in India. That's the national flower of Nepal, and Basantpur is the capital of rhododendron. I'm sure रुद्राक्ष के बारे में आपको पता है, लेकिन अगर मैं आपको ये कहूँ कि मैं एक ऐसी जगह पे हूँ जहाँ पे दुनिया में सबसे पहली बार रुद्राक्ष जो की उपज हुई थी वो इस जगह पे हुई थी, मैं वहाँ पहुँच चुकी हूँ. आई एम एट पिंडेश्वर टेम्पल. दिस इज़ वेरी क्लोज टू धरान. तो रुद्राक्ष को रुद्राक्ष क्यों बोलते हैं, बिकॉज इट इज़ अ फ्रूट एंड वेरी हार्ड फ्रूट विच यू के नॉट ईट. तो ये ऐसा मानते हैं हिंदुइज़म में कि शंकर भगवान के आंसू से बना हुआ है रुद्राक्ष. और यहाँ पे इस मंदिर में, दैट साइड इज़ द मंदिर, लेट्स गो इनसाइड. यहाँ पे यू विल फाइंड सो मेनी ट्रीज ऑफ रुद्राक्ष. लेट मी शो यू गाइज एट लीस्ट कपल ऑफ ट्रीज. अभी सीजन नहीं है रुद्राक्ष का, तो मैं बिल्कुल से पेड़ में रुद्राक्ष फ्रूट तो नहीं देख पाऊंगी. एक्चुअली मेरा भी फर्स्ट एक्सपीरियंस है, कभी नहीं मैंने अपनी लाइफ में रुद्राक्ष देखा है पेड़ में ऐसे. तो इस मंदिर में लोग, हियर इज़ द टेम्पल, रुद्राक्ष चढ़ाते हैं और फिर धारण करते हैं. तो आई एम ऑल्सो गोइंग टू डू दैट. यहाँ के मंदिर में ना, यू हैव टू यू नो भगवान को ऑफर करके, देन यू कैन टेक दीज रुद्राक्ष. आई एम टेकिंग इट फॉर माई फ्रेंड एंड वन फॉर माई सेल्फ, आई विल कीप इट इन माई टेम्पल. एंड दीज आर ओरिजिनल रुद्राक्ष, जस्ट सी द टेक्सचर हियर. दिस इज नॉट लाइक प्लास्टिक वाले जो रुद्राक्ष होते हैं, बिकॉज दैट लुक्स वेरी आर्टिफिशियल, लाइक येलोइश काइंड ऑफ कलर. दिस इज अ नेचुरल वन. जब त्रिपुरासुर अपने वरदान के आड़ में सब देवताओं और मनुष्यों ऋषि मुनियों के ऊपर अत्याचार कर रहा था, तो उसने वरदान पाया था कि प्रत्येक 10,000 साल में उसके तीन पूर थे, तीन बड़े बड़े शहर थे जो आकाश में विचरण करते थे, सोने चांदी और लोहे का. तो उनका वरदान क्या था कि वो एक निमेश, प्रत्येक 10,000 साल में एक निमेश के लिए वो मिलते थे. जैसे अभी सूर्य ग्रहण लगता है, चंद्र घूमते हैं, मंगल घूमते हैं, उसी तरह उसका भी शहर घूमता था. तो प्रत्येक 10,000 साल में एक निमेश के लिए, निमेश मतलब आँख पलकते झलक, जो पलकते पलक झपक टाइम होता है, उस उतना टाइम के लिए वो मिलते थे. उस वक्त ही उसका वध हो सकता था, उसके सिवा उसका वध नहीं हो सकता था. तो इसी वरदान के आड़ में उसने अत्याचार किया. तो सब देवताओं ने मिले, ब्रह्मा जी से प्रार्थना की, विष्णु से प्रार्थना की, किसी से कुछ नहीं हुआ. तो शिव जी ने
शिव जी से प्रार्थना की, तो शिव जी ने क्या किया कि उसके साथ 10,000 साल तक युद्ध किया। युद्ध करने के बाद सबसे पहले जब उसका जो जुड़ गया उसके उसको तोड़ दिया, न रहे बास न बजे बांसुरी। उसके बाद उसका वध किया। वध करने के बाद शिव जी रौद्र अवतार में थे, तो यहाँ पर आके क्या के विश्राम किए। तो इसको शीत शैल बोलते पुराणों में, ठंडा पर्वत। तो यहाँ पर आके बैठ गए। यहाँ पर आके बैठने के बाद शिव जी को सब देवताओं ने कृतज्ञता ज्ञापन की, स्तुति की, प्रार्थना की। तो भगवान तो भोलेनाथ रहा नहीं गया, उनके आंखों से क्या हुआ कि 2 बूंद गिर गए। तो शिव जी के अश्रु, रुद्र के अश्रु से, आंसू को अश्रु बोलते हैं, तो अश्रु से रुद्राक्ष की उत्पत्ति हुई। तो क्या कि उस समय भगवान शिव जी रौद्र अवतार में थे, उसी के प्रभाव से जो रुद्राक्ष उत्पत्ति हुआ वो बहुत कठोर, संसार का सबसे कठोर फल है। और जो आंसू थे उसके प्रभाव से वो संसार का सबसे करुणामय फल हुआ कि उसको खाना नहीं, बस स्पर्श करने से उसको क्या है कि आपको प्रभाव हो जाता है। जैसे आंसू देखते आदमी पिघल जाता है, उसी तरह रुद्राक्ष से स्पर्श करते ही उसका प्रभाव पूरे शरीर में होने लगता है, उसको खाना नहीं पड़ता है। तो इसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पर रुद्राक्ष का जंगल उत्पन्न हुए। जो जितने भी संसार में सबसे पहले रुद्राक्ष की उत्पत्ति यही हुई, बड़े वाले रुद्राक्ष जो होते हैं इसको रुद्राक्षारण्य कहा जाता है। तो आप यहाँ पर आ सकते हैं, आप रुद्राक्ष के पेड़ देख सकते हैं, जैसे ये पेड़ हुआ रुद्राक्ष का पेड़ हुआ, ये वो पीछे वाला हुआ रुद्राक्ष का पेड़ हुआ। तो यहाँ पर रुद्राक्ष उत्पत्ति होती है। तो आपको क्या करना है कि रुद्राक्ष धारण करने, जैसे हमने पहना है, रुद्राक्ष धारण करने से पहले आप यहाँ पर रुद्राक्ष ले सकते हैं। भगवान को स्पर्श करा के आप रुद्राक्ष धारण करेंगे तो वो रुद्राक्ष कभी भी आपको नेगेटिव एनर्जी नहीं देगी, मतलब उसका प्रभाव दुगुना हो जाएगा। ये मंदिर जो है इसमें 3 दरवाजे हैं एक ही साइड से, क्यों पता है? क्योंकि ये रुद्राक्ष के देवता है। एक मुखे रुद्राक्ष तो आदमी को नहीं मिल सकता, दर्शन नहीं हो सकता। तो यहाँ पर इसको क्या किया कि एक मुखे रुद्राक्ष के प्रतीक के रूप में इस मंदिर का निर्माण किया ऋषियों ने पहले। तो ये एक ही तरफ से जाता है, बहुत छोटा है, अंदर दूसरा दरवाजा हो सकता था ना, नहीं बनाया, यहीं पर एक ही साइड से 3 दरवाजा बनाया। क्योंकि ये चीज ये किया है कि आदमी एक मुखे रुद्राक्ष का दर्शन नहीं कर सकता, एक मुखे रुद्राक्ष के प्रतीक के रूप में इस मंदिर का दर्शन करके उसका फल प्राप्त कर सकता है। What a beautiful experience this was. So, मैं उस मंदिर में जहाँ पे रुद्राक्ष पहली बार पैदा हुआ था उस जगह पे पूजा करवा के ये रुद्राक्ष अपने साथ अपने घर लेके जा रही हूँ। Genuinely counting my blessings. So here at the temple premises itself, you can see so many रुद्राक्ष के पेड़। This is the one, but there are many, but anti-light की वजह से मैं उसको shoot नहीं कर पा रही हूँ। अभी दिस इज़ नॉट द सीजन फॉर रुद्राक्ष, सो वी cannot see the fruit. But this is my first time ever that I'm getting to see a रुद्राक्ष का पेड़। At this place called Secha Adventure Park. It's close to Dharan, like not exactly close, but 1 hour, and I'm here for some adventure. So this place also provides this air cycling and zip lining. But since I have done those things in India, and here is something very interesting and very new thing. It's called swing bridge. This looks so simple, but I've seen people doing it. It gets really difficult. And since I'm a control freak and I like to balance everything, let me see if I'm able to do it. बहुत टाइट से बांधना, मेरी जान बहुत कीमती है, मतलब सबकी है लेकिन मेरी थोड़ी ज्यादा है। Easy, but so difficult to balance. It was so much fun. Thank you. So if I tell you guys कि आत्माओं का भी घर होता है, would you believe? मैं जा रही हूँ नामजे में आत्मा घर। नामजे से there's like a small hike and then reach आत्मा घर। तो पहले मैं ऊपर पहुँचती हूँ,
फिर बताती हूँ व्हाट इज दिस आत्मा घर ऑल अबाउट। सो दिस आर्किटेक्चर व्हाट यू सी हियर इट्स कॉल्ड आत्मा घर। अंदर चलते हैं, ट्रस्ट मी व्हेन यू हियर द नेम आत्मा घर यू विल फील लाइक इट्स गोना बी सम स्पूकी साइड, बट देयर इज सच अ फ्रेंडली कामिंग एंड वेरी सूदिंग सॉर्ट ऑफ एनर्जी इनसाइड। आई हैव ऑलरेडी विजिटेड इट बट लेट मी टेक यू गाइज हियर। ये जो जगह है नामजे, इट्स NAMJE। तो नामजे में मगर लोग रहते हैं, मगर इज़ लाइक एन एथनिक ग्रुप ऑफ नेपाल। सो यहाँ पे नामजे में पहले 113 ग्रेवियर्ड्स थे, एज इन ग्रेव्स, नॉट ग्रेवियर्ड, ग्रेव्स ऑफ मगर पीपल एंसेस्टर्स। तो मगर पीपल दे वर्शिप देयर एंसेस्टर्स, और ऐसा मानते हैं वो लोग कि स्पिरिट्स जो है ना वो रक्षा करते हैं हमारे, एनी लिविंग बीइंग। दिस इज़ ऑल्सो कॉल्ड एनिमिज्म। सो एनिमिज्म इज़ अ वेरी लेंदी कॉन्सेप्ट, बट मैं आपको बहुत ही ब्रीफ में बताती हूँ कि ऐसा मानते हैं एनिमिज्म में कि जितने भी लिविंग चीज़ें हैं ना, जिन जिन में जान है, लाइक पेड़ पौधे, इंसान, जानवर, इनफैक्ट लेक्स, माउंटेंस, एवरीथिंग, तो स्पिरिट्स दे प्रोटेक्ट ऑल ऑफ दीज थिंग्स। दैट्स वाई पीपल हु प्रैक्टिस एनिमिज्म दे वर्शिप देयर एंसेस्टर्स। तो मगर ग्रुप के जो लोग हैं वो एनिमिज्म में बिलीव करते हैं। तो उन्होंने यहाँ पे जो नामजे में पहले एक ग्रेवयार्ड था जहाँ पे 113 ग्रेव्स थे उनके एंसेस्टर्स के। सो 5-6 ईयर्स पहले यहाँ पे डेनमार्क से बहुत सारे स्टूडेंट्स आए थे। सो दो स्टूडेंट्स वेयर फ्रॉम 21 डिफरेंट कंट्रीज एंड दे गॉट दिस कॉन्सेप्ट ऑफ क्रिएटिंग दिस आत्मा घर। सो बेसिकली वॉट दे डिड, जितनी भी उनके जो ग्रेव्स थे ना, 113 ग्रेव्स, उनको उन लोगों ने डिग किया, एज इन खोदा, और जो भी बोन्स निकले ना वो सारे बोन्स को मिला के 113 ग्रेव्स की जगह पे सिंगल ग्रेव दे मेड इट एंड दैट्स योर। दीज आर द लाइक रॉक्स विच यू कैन सी। ये रॉक्स भी हैं जो वो जो ग्रेव बना हुआ था ना पुराने ग्रेवयार्ड में, जो मॉन्यूमेंट्स वगैरह बनाते हैं ग्रेव के ऊपर, तो उनको तोड़ के उसी पत्थर से ये वॉल बनाई गई है यहाँ पे। एंड दिस इज क्वाइट एन इंटरेस्टिंग साइट। I tried my best guys to help you all understand what exactly it is. Actually language ki thodi si problem hai and I could not find much of the information about this place on the internet. So I'm just trying to understand myself and help you all understand. But I can tell you one thing for sure, this is such a unique place. भी मानते हैं कि पूरे दुनिया में ना ऐसी सिर्फ 3 जगह हैं, एक तो नेपाल में बना दी गई है और 2 बाकी की कंट्रीज़ में। आई डोंट नो वेयर आर दे, आई ट्राई एंड रिसर्च अबाउट दैट। सो इसको बनाने का इंटेंशन यही था कि मगर लोग जो अपने एंसेस्टर्स की पूजा करते हैं, रादर देन गोइंग टू डिफरेंट ग्रेव्स एंड ग्रेवयार्ड्स, दे कुड जस्ट कम एट वन प्लेस एंड वर्शिप देयर एंसेस्टर्स। दिस वॉज आत्मा घर, द प्लेस ऑफ स्पिरिट। बिल्कुल भी डरावनी जगह नहीं है, इनफैक्ट यू विल फाइंड वेरी सूदिंग एंड कामिंग एनर्जी इन साइड एंड अ प्लेस आई वुड टोटली रिकमेंड यू गाइज टू विजिट। दिस हैज़ टू बी द हाईलाइट ऑफ माई ट्रिप सो फार, अमेजिंग प्लेस। सो आई हैव एंटर्ड दिस विलेज, इट्स कॉल्ड नामजे। इस गांव की खासियत क्या है पता है? इन 2011 CNN डिक्लेयर्ड दिस विलेज एज वन ऑफ द 12 प्लेसेस इन द वर्ल्ड विच आर अनहर्ड। 11 साल हो चुके हैं इस चीज़ को, और ये जो विलेज है उस वजह से बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल रिकग्निशन मिली इस जगह को।